जूफेक्स सिरप है जो कि एमिल कंपनी का आता है। ये आपको मिल जाएगा 109 रुपये में 100 ml का पैक। इसका यूज जो कि खांसी में किया जाता है। यह दवा एक आयुर्वेदिक है। इसमें जो भी दवा मिलकर बना हुआ है आयुर्वेदिक जड़ी बूटी से बना हुआ है। जैसे कि खांसी वाला, बलगम वाला खांसी हो, सूखी वाला खांसी हो, या किसी तरह से सीना में कफ जम गया है और जकड़ लिया है, आवाज़ आ रहा है, उसमें इसको इस्तेमाल किया जाता है। और जैसे एलर्जिक वाला खांसी में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। बड़े व्यक्ति 10 ml सुबह 10 ml शाम को लेते हैं, ज़्यादा हो तो 3 टाइम। और छोटे बच्चे जो कि 5 ml सुबह 5 ml शाम को लेते हैं।